अस्सलाम वालेकुम जी। आज आपको ज़्यादा दूध देने वाली, ज़्यादा बच्चे देने वाली 9 बकरियां और 1 बकरा साबिर गोड फार्म पे आया। व्हाट्सएप नंबर लिख लें, माल आप चेक कर लें। 0336 232 7777। कार्गो पूरे पाकिस्तान के आना है। कल आके ले जाएं। 10 जानवर है, 10 के 10 नस्ली जानवर है। मक्खी चीनी का शौक है तो प्रेग्नेंट बकरियां मेरे पास आई हैं खूबसूरत क्वालिटी में और नस्ली माशाल्लाह। ये भी आपको फाइनल 60 हज़ार में मिल जाएंगी। अगर ये वाली माल लाट चाहिए, आप ये बीतल की लाट चेक कर लें। 3,50,000 में 10 जानवर।